Hello everyone, my name is Anuj Jindal and I welcome you to my channel. Today I have RBI Grade B 2018 selectee, a person who has made it to RBI after 3 attempts and he has had a very struggleful life from 2016 itself. I have Rashmiranjan Sahoo with me today. Welcome to the show today. Thank you, sir. So this is going to be a very specific session where we are going to understand things that motivated him to prepare for RBI, things that got into his way while he was preparing for RBI, and things that actually worked in his favor that he finally got a chance to be working in this esteemed organization from 2019 itself. Bahut struggles rahe hain inki life mein. After I listened to him, I entered into a thought for a very long time because he has had a very struggleful life. And he's made another lesson, another video with us, जिसमें उन्होंने बताया है अपनी पूरी strategy के बारे में. But in this video, I will try and talk out some things with him, try and understand how he thought while he was preparing for this examination. So my first question to you, and this is probably the most obvious question, is what inspired you to go for RBI? You had worked in Central Secretariat in Delhi for quite some time. You'd also worked in Odisha government as a grade A officer, which is a very highly coveted job in any state in the country. So, kya hua aisa which inspired you ki nahi abhi RBI ya aisi kisi organization ke liye kaam karna hai? Sir, even after working with different organizations, like I worked in cabinet secretary in Delhi. At that time, I wanted a job of officer cadre. So I came to Odisha in an officer cadre job. After that, still I was feeling that something was missing in me. So what I was searching for something better than that. So I started searching for other opportunities which will give me a reputation of a grade A officer job, a opportunity to learn many things, a platform to serve the society in the best possible way, and also at the same time with a decent amount of compensation. So at that point of time, one of my seniors working in SBI, she told me about Reserve Bank of India. I remember her lines as she told me that RBI is such an organization in India which takes care of everything of its employees. So that inspired me a lot. After that, I went through many people who were working with RBI. I talked to them. And after that, मुझे लगा कि I should give a try to this exam, because up to that point मैं एक बोल सकते हैं wholesome satisfaction मुझे नहीं था. Though I was working in a very lucrative job, I was having a very good quarter, a very people at disposal for everything, but still I wanted some peace of mind which I was lacking. That's why I found RBI as the best possible option in India even. And right now also I can, no doubt I can say that it is a very, very, very good job in India with no match. So I started preparing for it. So itne sare, you had worked in such good organizations, and the last or the latest organization was under Odisha government. So your friends and your family members and your relatives must have opposed to this. उन्होंने बोला होगा कि what are you trying to do? You're leaving such a good job, trying to get in another organization. And they must have said कि क्या पता उसमें satisfaction मिलेगा या नहीं मिलेगा. So what was your reaction to this and how did you handle this pressure? Yeah, actually when I decided to quit, at that of time I have already worked in central government and also state government. So it was a tough decision for me to leave the job without having any other job in hand. Normally what people do, they change the job when they have another job. But at that point of time I did not have any job, still I quit. So logon ka nazariya ek alag tha mere taraf ki this person has gone mad. Ki ye jin logon ko RBI ke bare mein pata nahi hai, mere bahut sare relatives hain, mere ghar ke paas neighbors hain, मेरे फ्रेंड्स हैं, दे टोल्ड मी दैट यू आर लीविंग अ वेरी गुड जॉब, दैट इज ए क्लास वन गेजेटेड ऑफिसर जॉब इन ओडिशा गवर्नमेंट. सो यू आर डूइंग मैडनेस एंड
तुम्हारा और कुछ नहीं हुआ, यू विल गो इन टू आसेस. ये लाइन था एक बंदे का, यू विल गो इन टू आसेस. तो उस टाइम पे मैंने उसको कुछ बोला नहीं, बिकॉज इवन आई हैड कॉन्फिडेंस इन मी, बट आई डिड नॉट हैव एनीथिंग टू से टू हिम एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. आई थॉट कि बेटर देन स्पीकिंग आई शुड डू इट एंड शो हिम दैट आई विल अगेन राइज फ्रॉम द एसेस. सो उसके बाद मैंने आपका एक ग्रुप था फेसबुक पे, आई ज्वाइंट दैट ग्रुप थ्रू सम फ्रेंड, सत्यव्रत नायक इज हिज नेम. ही वॉज वर्किंग इन नाबार्ड, ही वॉज ऑल्सो प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई, दो ही डिड नॉट गेट थ्रू टिल नाउ, बट ही टोल्ड मी दैट दीज आर द ग्रुप्स इन फेसबुक. तो वहाँ पे एक टेस्ट हुआ था, मैंने उसको ज्वाइन किया. उस टेस्ट में स्कॉलरशिप में मुझे फॉर्चुनेटली 100% स्कॉलरशिप मिला मुझे, एंड दैट वॉज द फाउंड. और मेरा मुझे आपका कोर्स मिला. उस टाइम पे वीडियो कोर्स किसी का भी नहीं था मार्केट में, एंड ऑफलाइन में तो अभी कोई भी सोर्स नहीं है, कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट नहीं है थ्रू आउट इंडिया एक अच्छा रिलायबल इंस्टीट्यूट. दैट वॉज द फाउंडेशन ऑफ माई प्रिपेरेशन विच वॉज स्टार्टेड बाई यू, विच आर प्रोवाइडेड बाई यू. यू प्रोवाइडेड इट मी indirectly, but you supported me directly, I will say. So that was a very turning point of my life when I went through your videos. और उस videos में मुझे लगा कि नहीं मैं कर पाऊँगा. तो relatives ऐसे बोलते रहे, दोस्त बोलते रहे, but मैं उनको avoid करता गया. I avoided marriage functions, I avoided family functions, parties and any gathering, I avoided them. आई ओनली स्टिक टू माई शेड्यूल ऑफ स्टडी, एंड मैं ओनली मेरे फैमिली मेम्बर के साथ था, मेरे पापा हु सपोर्टेड मी वेरी वेल इन ऑल माई डिसीजंस. आज तक उनको ये लग रहा था हर टाइम कि मेरा बेटा जो भी कर रहा है सही करेगा, क्योंकि उन्होंने बचपन से वो मुझे जानते हैं, तो मुझे आई थिंक वो मुझे मेरे से भी ज़्यादा वो जानते हैं कि मैं कैसा हूँ. तो ही वॉज द ग्रेटेस्ट हेल्प फॉर मी, मेरे पापा, और उसके बाद मेरे भैया भाभी, जिनको शायद मैं उस टाइम पे एक साल था जब मैं जॉब छोड़ा उड़ीसा में, एंड मैं घर पे बैठा रहा जब तक मैं IIT में जॉब नहीं पाया. तो मेरे भैया भाभी को मैं हर टाइम यही बोला था हर दिन कि मैंने क्या किया, व्हाट डिड आई डू. लिटरली दीज वेर द वर्ड्स मैंने उनको हर दिन बोल रहा था कंटिन्यूसली, मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, एंड मेरा क्या होगा क्या. तो उनका इतना पेशेंस था, उन्होंने मुझे सुना. हर दिन वो मुझे बोलते थे कि कुछ नहीं होगा, यू कंटिन्यू, यू कैन डू इट, यू कैन डू इट, यू आर द टॉप स्कोरर इन द SSC एग्ज़ाम, एंड यू हैव डन वेल इन पास्ट ऑल्सो, यू हैव डन वेल इन योर स्कूल लेवल, एंड मैनी थिंग्स दे सेड टू मी टू कीप मी गोइंग. एंड उसमें मेरे फ्रेंड्स का भी बहुत हेल्प था. उनका मैं नाम लेना चाहूँगा यहाँ पे. एक है सौम्य रंजन सतपति, और दूसरा फ्रेंड है रजत पंडा, और दूसरा फ्रेंड मेरा है सभ्यसाची, इन और सत्यव्रत, एंड दो लोग जो कि कंटिन्यूसली मेरे सपोर्ट में थे, महेश कुमार एंड निरुपमा कुंभार. दीज टू पीपल मोस्टली दे वे विथ मी व्हेन आई वाज लो. नॉर्मली क्या होता है, पीपल टेंड टू गो टू द विनिंग साइड. At that point of time, I was on the losing side. So it was clearly there that I was on the losing side. Many people left me standing at a point where there was nothing. Many people criticized me. Many people told that ki tere jaisa log humne dekha nahi. You can do nothing. Aisa unka manna tha ki you can do nothing. But ye do log the jinhone apna time sacrifice kiya hai. Wo dono clerk hain abhi banks mein. बट दे न्यू माई कैपेबिलिटी. उनको ये मानना था कि हम अगर इसको पुश करेंगे तो ये ऊपर जाएगा, बहुत ऊपर जा सकता है. अगर हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे जैसे कोई नहीं सुनता इसका, तो बर्बाद हो जाएगा ये बंदा. सो दे वेर देयर अलॉन्ग विद दैट आपका कोर्स मुझे मिला, एंड अलॉन्ग विद दैट उसके बाद मैं जब पढ़ना शुरू किया, आई न्यू दैट आई कैन डू. मुझे पता लगा कि देर इज़ नो रॉकेट साइंस कि मैं पढ़ नहीं पाऊँगा. तो कभी कभी यू मस्ट हैव फेल्ट अ फीलिंग ऑफ सेल्फ डाउट ऑल्सो, because as you told me you don't have that background, IIT, IIMs, normal engineering and a normal conventional college. So jo tumne bataya bhi, you told me that you must have felt that am I capable enough or not. So that feeling of self-doubt
normally arises in all of us. How did you deal with that? Yes, sir. I was afraid of that. Definitely, there was a fear, but I overcome that fear. मैंने देखा पहले कि जितने भी कैंडिडेट्स थे उसी ग्रुप में, आरबीआई के दो तीन ग्रुप्स थे, जितने भी लोग थे उनके मैं प्रोफाइल सर्च कर रहा था जाके. एक्चुअली सारे लोगों का बैकग्राउंड बहुत स्ट्रांग रहता था. कोई गोल्डमैन सैच में काम करके आया है, कोई अहमदाबाद से है, कोई सीए है चार्टर्ड अकाउंटेंट, एंड कोई आईएएस का प्रिपेरेशन कर रहा है. एक बंदा था जिसका भाई आईएएस था, ही वॉज प्रिपेयरिंग फॉर यूपीएससी एंड ऑल्सो आरबीआई. सो डेफिनेटली द फियर वॉज देयर. बट मैंने ये सोचा कि आरबीआई का जो नोटिफिकेशन है उस पर तो क्लियरली लिखा है कि एनी ग्रेजुएट विथ अबव 60% दे देना फिर. तो मैंने वही सोचा कि मेरा तो 60% है, 80% है मेरा कैरियर, वाई कैंट आई. तो तब मैंने सोचा कि आई शुड टॉक विथ पीपल हु आर नॉट ऑफ आईआईटी बैकग्राउंड, आईएम बैकग्राउंड, हु आर नॉट फ्रॉम फिनेंस एंड इकोनॉमी बैकग्राउंड. तो मैंने एक दो लोगों से बात भी किया. तो आफ्टर दैट आई गॉट टू नो दैट उन्होंने भी बोला कि यू कैन ऑल्सो डू, इफ यू कैन गो थ्रू द सिलेबस, यू कैन स्टडी दैट, देर इज नो रॉकेट साइंस. यू कैन ऑल्सो प्रूव योर सेल्फ इफ यू हैव द कैपेबिलिटी, इफ यू हैव द कंसिस्टेंसी ऑफ डूइंग दैट. तो मैंने वही ठान लिया कि मेरे को तो करना ही है. तो उसके बाद मैंने सिलेबस देखा एंड एट द सेम टाइम क्वेश्चंस, प्रीवियस क्वेश्चंस दोज वर अवेलेबल इन योर वेबसाइट इन अदर एनालिसिस देखा विथ रिस्पेक्ट टू सिलेबस. उसके बाद मैंने कोर्स पढ़ा. कोर्स एक दो पढ़ने के बाद जब मुझे कॉन्फिडेंस आया कि आई कैन डू, देन मैंने रिजाइन किया मेरे जॉब से. आफ्टर दैट आई गेव ए सीरियस टू गिव ए सीरियस अटेम्प्ट कंसिडरिंग द फैक्ट दैट माई कंपिटिटर्स आर ऑफ वेरी हाई लेवल. मैंने सोचा कि नहीं, आई शुड गिव ए 100% एफर्ट, बिकॉज मैं जो जॉब कर रहा था आई डिसाइडेड नॉट टू डू दैट फॉर लाइफ टाइम. अगर मुझे लाइफ टाइम के लिए नहीं करना है वो जॉब कैसा भी हो, वो मुझे जैसा भी हो. आई यूज टू मीट विथ एडिशनल तहसीलदार, आई यूज टू मीट विथ ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, आई यूज टू गो टू द मीटिंग्स ऑफ कलेक्टर इन इट्स ऑफिस, बिकॉज आई वॉज इन चार्ज ऑफ माई सब डिविजन इन हेडक्वार्टर, इन पूरी हेडक्वार्टर. वेन माई एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इज द हेड ऑफ द डिस्ट्रिक्ट ऑफ माई डिपार्टमेंट, वेन ही वॉज नॉट देयर आई यूज टू गो टू द मीटिंग ऑफ कलेक्टर्स. इन एवरी मंडे देर यूज टू बी मीटिंग ऑफ कलेक्टर, एवरी डिपार्टमेंट हेड्स वेर प्रेजेंट देयर. सो समटाइम्स आई यूज टू गो देयर, आई मेट विथ मेनी पीपल. तो बट स्टिल मुझे ये था कि कुछ तो वैक्यूम था मेरे में. तो अगर मैं उस लेवल पे जा पाऊँगा, क्यों, अगर मैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ बात कर पाऊँगा, कर पा रहा हूँ, तो व्हाई कैंट आई ट्राई फॉर आरबीआई. राइट, सो आफ्टर दैट मैंने वो जॉब बहुत अच्छा था मुझे. गाड़ी मिली थी, बंगला मिला था. बंगला तो नहीं बोल सकते, 3 BHK एक क्वार्टर मिला था विथ ए वेरी गुड लॉन सराउंडिंग इट, 2 kilometers फ्रॉम द सी बीच. आई यूज टू गो टू द बीच एवरी नाउ एंड देन, एंड पीपल रिस्पेक्टेड मी अ लॉट. विथ व्हीकल उस पर लिखा था कि गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा रेड इंक से. जब मैं गाड़ी लेके जहाँ भी जाता था मेरे घर के पास, तो लोग बोलते थे कि अरे इनका बेटा देखो ऑफिसर बन गया है. सो दैट वॉज अ वेरी डिफिकल्ट टाइम. मैं फिर भी सोचा कि आई कैन डू, अगर मैं यहाँ तक आया हूँ आई कैंट आई. तो मैंने वो ओवरकम किया. मैंने ये भी सोचा कि एट द एज ऑफ 18 आई हैड क्वालिफाइड एसबीआई क्लर्क व्हेन देयर वाज द क्वालिफिकेशन ऑफ वाज ओनली 12th. व्हेन आई वाज स्टडिंग इन बीटेक आई अपीयर्ड एसबीआई क्लरिकल एंड पोस्टल असिस्टेंट इन 2009 व्हेन आई वाज इन सेकंड ईयर ऑफ माय बीटेक. एट दैट टाइम आई क्लियर दोज एग्जाम्स. सो आई थॉट कि व्हाई कैंट आई एट द एज ऑफ 18 ईयर्स, हु क्वालिफाइज पोस्टल असिस्टेंट, हु क्वालिफाइज एसबीआई क्लर्क, हु इवन थिंक्स ऑफ अपीयरिंग दोज. बट आई अपीयर्ड बिकॉज मेरा फैमिली का सिचुएशन बहुत खराब था फाइनेंशियली. और बाय दैट टाइम माय मदर उनका डेथ हो गया था. स्कूल के टाइम पे उनका डेथ हो गया था. मेरे पापा को रिटायर करने में 2-3 साल था. इसलिए फिर भी मुझे करना था. दैट सेल्फ डाउट एक्चुअली यू सप्रेस्ड इट बाय टेलिंग योरसेल्फ कि इतना कुछ कर चुके हैं सो यू कैन डू फॉर व्हाई कैंट आई. यस यस. तो यू टोल्ड मी दैट आफ्टर रिजाइनिंग यू डिड सम पार्ट टाइम जॉब्स आल्सो व्हाइल यू वर स्टडिंग फॉर आरबीआई. तो वो why did you do it and how did those jobs help you? Yeah, actually when I left my job I was staying at home. I found many people criticizing me and my father, so I decided not to stay at my home. My home is Cuttack, in is in Cuttack. So I came to Bhubaneswar where my brother and sister-in-law were staying.
सो भुवनेश्वर में बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स है, कोचिंग इंस्टीट्यूट जहाँ पे कोचिंग मिलता है बैंक्स के लिए, एसएससी के लिए. सो आई डिसाइडेड टू जॉइन इन एन इंस्टीट्यूट बिकॉज आई हैव बीन ए लेक्चरर इन ए गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक बिफोर. सो वो था मेरे दिल में कि मैं पढ़ा पाऊँगा, एंड ये था इसलिए मैं गया कि वहाँ पे जो फ्रेश जो यंग माइंड्स हैं मेरे से कम उम्र के लोग, उनसे मिलूंगा तो मुझे एक फ्रेशनेस आएगी. बिकॉज घर के एक कोने में एक कमरे में पड़े मुझे मैं आई वॉज गेटिंग डिप्रेस्ड और कुछ कुछ चीज़ें होता था जो कि मेरे फैमिली मेम्बर से शेयर नहीं कर पाता था. सो आई जॉइंड एन इंस्टीट्यूट, आरोहन इंस्टीट्यूट इट इज़, एंड कंसिक्वेंटली आई जॉइंड अनदर इंस्टीट्यूट. दे कॉन्टेक्टेड मी फ्रॉम समवेयर, दे गॉट माई नंबर, दैट इज एसएससी गुरुकुल. सो बोथ इंस्टीट्यूट दे कॉन्टेक्टेड मी. आई स्टेड विथ आरोहन इंस्टीट्यूट फॉर ए लॉन्ग टाइम. उनका जो डायरेक्टर थे उन्होंने मेरा प्रोफाइल देखे, उन्होंने डायरेक्टली विद इन टू मिनट्स उन्होंने शॉर्टलिस्ट किया मुझे. एंड एट दैट टाइम ऑल्सो एक्चुअली मैंने जैसे इकोनॉमी एंड फाइनेंस पढ़ चुका था, भुवनेश्वर में कोई इंस्टीट्यूट था नहीं जहाँ पे इकोनॉमी फाइनेंस आप पढ़ा पाओ. आरबीआई के लिए कोई अवेयर नहीं था, तो मैंने बहुत सारे इंस्टीट्यूट जो एस्टेब्लिश इंस्टीट्यूट हैं उनको मेल भी लिखा था कि आप आरबीआई का अगर कोचिंग देना चाहो तो आई कैन टीच. क्योंकि तब मैं भी पढ़ रहा था, मुझे लगा कि मैं भी पढ़ाऊँ तो मेरा भी नॉलेज बढ़ेगा. बट नो वन एक्सेप्टेड माई ऑफर. बट यहाँ पर मैं क्वांट रीजनिंग पढ़ा पाया. तो वहाँ पे मुझे ये होता था कि मैं दूसरों को पढ़ा रहा हूँ, खुद की नॉलेज बढ़ रही है और उनके साथ मिलजुल रहा हूँ, थोड़ा टाइम पास होता है, फ्रेशनेस आता है. आई वांटेड टू अवॉइड ऑल दोज पीपल हु न्यू दैट आई वाज ए टॉप स्कोरर इन एसएससी इन 2013 और आई हैव क्वालिफाइड दिस एग्जाम्स और आई वाज ए क्लास वन ऑफिसर समवेयर. आई वांटेड टू अवॉइड ऑल दोज पीपल एंड आई वांटेड टू क्रिएट अनदर वर्ल्ड फॉर मी वेयर नो वन वुड नो मी. जिनको लगे कि भाई ये जॉबलेस है तो मुझे ज़्यादा क्वेश्चन ना करें. तो मैं उस जगह पे था, उस जगह पे गया, नए लोगों से मिला और मेरे पुराने लोगों में से बहुत बहुत कम लोगों के साथ मैं मिला जुला उस टाइम पे. मेरे खुद के बीटेक रूममेट्स के मैरिज हुआ, मैं गया नहीं पर्पसफुली बिकॉज ज़्यादा लोग होंगे वहाँ पे. आई अवॉइडेड ऑल दोस. तो ये फायदा, उससे फायदा डायरेक्टली क्या हुआ क्वांट रीजनिंग में? डिड यू find any help? Yeah, definite. I actually जैसे कि मैं आई वॉज न्यू टू फाइनेंस एंड मैनेजमेंट एंड इकोनॉमिक एंड सोशल इशूज में भी इतना डीपली मैंने कभी पढ़ा नहीं था. तो वो चीज़ मेरे लिए प्राइमरी था कि मैं फेज टू को कम्प्लीट करूँ. एंड क्वांट एंड रीजनिंग में मैं थोड़ा तो ठीक था, इंग्लिश ग्रामर में ग्रामर भी मेरा स्ट्रांग था. सो आई वॉन्टेड कि मेरा ओनली प्रैक्टिस हो. सो आई जॉइन द इंस्टीट्यूट फॉर द प्रैक्टिस एंड आई नेवर डिड प्रैक्टिस एट माई होम बिकॉज इन एट माई होम आई स्टडीड कम्प्रेहेंसिवली फॉर फाइनेंस एंड मैनेजमेंट, इंग्लिश एसे एंड इकोनॉमी एंड सोशल इशू. सो दैट हेल्प मी अ लॉट इन माई स्टडी ऑल्सो बिकॉज जब आप किसी को पढ़ाते हो तो आपका खुद का नॉलेज भी ग्रो होता है, आपका खुद का जो डाउट होता है वो भी क्लियर हो जाता है. राइट. सो व्हाट नाउ, आर यू प्लानिंग टू give UPSC or any other higher exam or is it only RBI? No, actually regarding UPSC I have not thought of any time regarding UPSC. And अभी जैसे कि I am already working in IRDAI, it is a financial regulatory in insurance sector. And I have been working there since last more than 15 months. So वहाँ का जो environment है, वहाँ का जो work culture है, वहाँ का जो professionalism है, मुझे लग रहा है कि that is the that is one of the best in India as an organization to work. So RBI is also in the a similar organization and a broader platform, a bigger institution. So mujhe lag raha hai ki I will be happy here and I will find my hope here ki I will continue here, I will make my journey of next 30 years here. And actually your job is your second home. Actually most of the time you spend at your job, even not in at your home, you go to home only for sleeping and some time is spent in a unproductive way. But your productive environment is your work environment. So jo mujhe IRDA mein mila hai, mujhe lag raha hai wo cheez mujhe RBI mein bhi milega and I will be happy with it. Thanks a lot Rashmi for coming all the way from Hyderabad to take out time to interview with us. It's my pleasure, sir. Thank you so much. I hope you like this particular session. Rashmiranjan has also created a dedicated session where he alone has talked about his entire strategy for phase 1 and phase 2. So if you're confused about how to prepare, what to prepare when it comes to RBI, phase 1 and phase 2, you can watch that video. All the very best. Take care.